तो दोस्तों ये आ गया हम लोग का पास। देखिए हीरो होंडा ग्लैमर, बहुत ही पुराना गाड़ी है, अभी भी मेंटेनेंस है। कुछ दिन पहले लगभग साल भर पहले इसका पिस्टन लगाए थे, साल भर पहले, और गाड़ी हिसाब से चलाता है इन्होंने। ये मीटर क्या हो गया दोस्तों, ये काम हो रहा है। ग्लैमर BS6, ये ग्लैमर नहीं है, सुपर हीरो सुपर BS6 फुल सर्विस में दिया। तो दोस्तों इसका प्रॉब्लम है, जैसा 40-50 होता है, जैसा पिकअप टान के छोड़ देना खा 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 आवाज करता है इसका अंदर। तो इसका हम लोग पूरा मीटर को ओपन करेंगे, ओपन करते हैं, ठीक है ना। इसका पूरा खुल के ग्रीस करना पड़ेगा। जो प्लास्टिक का पिनियम होता है दोस्तों, शायद वो पिनियम सूख गया, इसलिए खुल के हम लोग ग्रीस या मोबाइल डाल देंगे ताकि आवाज बंद हो जाए। इनी टाइम नहीं होता, कभी कभी खा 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 आवाज करता है, इसको हम लोग को खुलना पड़ेगा। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और खुलने का बाद हम दिखाते हैं अक्सर ये प्रॉब्लम कहाँ से हुआ, ठीक है ना। तो फटाफट ये देखिए गाड़ी खुला हुआ। तो दोस्तों फटाफट से हम लोग खुलते हैं इसको। तो दोस्तों अभी हम हैं हाईवे में, ठीक है ना। अभी इसको टेस्ट ड्राइव करेंगे और हाई स्पीड में चला, घगा आवाज सही हुआ या नहीं हुआ ये दिखाते हैं अभी, ठीक है ना। ठीक है, पहले गियर लगा लेते। चलो भाई चलो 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 चलो। तो दोस्तों मेरा एक हाथ में कैमरा है, ऐसा मत कीजिएगा, अकेला बहुत रिस्क है। और हम वैसे ही गाड़ी पहले फुल चेक कर ले चेन उन से है कि नहीं, तभी हम चलाएंगे इतना रफ्तार। इसका टॉप स्पीड देखे हीरो होंडा का गाड़ी है, थोड़ा ध्यान से देखिए इसको।